अस्सलामुअलैकुम, वेलकम एवरीवन। मैं हूँ मिसबा मुजाहिद। आज मैं आपके लिए बैंगन के पकोड़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए आइए ये रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैंगन के पकोड़े बनाने के लिए सबसे पहले बेसन का लिक्विड तैयार कर लेती हूँ। ये मैंने 2 कप बेसन लिया है और 1 टीस्पून मैंने भर के तड़ा मिर्च लिया है, हाफ टी स्पून नमक लिया है और थोड़ी सी मैंने अजवाइन ली है और हाफ टी स्पून मैंने अनारदाना का पाउडर लिया है। तो अब ये सब चीज़ें इस बेसन में ऐड कर देनी है और इसको मिक्स करना है। तो अब इसमें पानी इतना ऐड करना है कि थिक सा ये लिक्विड तैयार हो। तो बस इतना ही थिक लिक्विड तैयार करना था और अब इसको आधे घंटे के लिए रेस्ट पे रख दूंगी। ये मैंने बैंगन ली है, तो ये इतने साइज के स्लाइस काटने हैं। तो तेल गर्म हो गया है, तो अब बैंगन ये बेसन के अंदर से अच्छे से डिप करके तो इस तरीके से ऑयल में ऐड करनी है। आग मैंने हल्की रखी हुई है ताकि अच्छे से कुक हो सके बैंगन। अब एक साइड से ये फ्राई हो गई है, तब इसकी साइड चेंज कर देती हूँ। तो फ्राई हो गए हैं, तो अब इनको निकाल लेती हूँ। देखिए माशाल्लाह से कितने अच्छे बने हैं। गाइस मैंने डिश आउट कर दिए हैं बैंगन के पकोड़े। तो आप बताएं ये रेसिपी कैसी लगी आपको। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट दें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। थैंक यू सो मच।